এরকমই সার্কাস দেখা গেল পাকিস্তানে এক টিভি চ্যানেলে সেখানে বলছে যে আমাদের ভারতের যে প্লেয়ার আছে খেলোয়াড়রা আছে এই খেলোয়াড় জন্য এক একজনের জন্য দুই দুটো করে সাধু বাবা গেছে সাধু গেছে তাদেরকে মানে কোনো কিছু করার জন্য পাকিস্তান তোরা যদি পারতি তোদের তো এত কিছু আছে তো পীর সাহেব ঘরে ঘরে জায়গায় জায়গা প্রত্যেকটা বাড়িতে সাধু পীর আগম বাগম সব কিছু আছে সৌদিতে ও এটাও তো মুসলিম কান্ট্রি সেখানে কি পীর সাহেবরা ছিল না তারা কি নজরগন্দ বন্দি করতে পারেনি তারা কি ওই জাদু টোনা করতে পারেনি এটা আজগু বিকল্প মেনে বোঝাই যায় যে এদের মাথার ভিতরে কতটা কি আছে এটা আমার भारत सरकार देखते चाय परिस्थिति क्या देखें भिडियो और पाकिस्तान ऐसा होने भी नहीं देंगे क्योंकि तो... बहुत से हमारे जो नूरी इन वाले हैं वो भी वहां पर होंगे तो इसलिए उनका जादू नहीं चलेगा नहीं चलेगा अब उनके 22 पंडित इतना जादू कर रहे हैं कि पाकिस्तानी प्लेयर्स को मुश्किल आ रही है खेलने में यानी इसका मतलब इसका इसका सोल्यूशन तो भी कर रहे हैं लेकिन ज्यादा से ज्यादा लेकिन आधा ऐसी दुआई करें जी यार लेकिन ये चीज भी तो देखे ना कि हमेशा से हमने देखा है कि हमारा स्टार्ट अच्छा होता है अचानक गेम में कोई ना कोई ऐसी एंट्री होती है यही वजह थी अब दो बंदे मतलब एक एक काम के ऊपर लगे हुए बाईस पंडित आप इससे इमेजिन कर लें कितने बुखलाए हुए होते हैं जब भी टूर्नामेंट में सो गुड आउट ऑफ नो वेयर पता नहीं क्या दो हजार ग्यारह में भी ऐसे हमने देखा था की काली पिच पर जो प्रैक्टिस की जा रही थी मोहाली में जब हमारा सेमीफाइनल था और सर एक और मजे की बात यह है की आज के मैच से पहले यानी कल उन्होंने सात पंडित में उतारे थे इंडियन टीम के आने से पहले और उन्होंने तमाम जगह का ओवरव्यू करने के बाद आ, कुछ जो भी उन्होंने जादू टोना करना था वो किया था उसके बाद इंडियन टीम में उतरी तो मेरा ख्याल है कि वो हार्दिक पांड्या जो ऐसे ऐसे कर रहे थे उसकी जरूरत नहीं थी हार्दिक छपरी कह दिया आई एम सॉरी आपके एक टीम इंडिया की तो दो टीम पंडितों की इनका तो आपस में मैच होना चाहिए

जज्बा चले चले चलेगा जी। में चले चले बहुत चले है हमारी कौम में बहुत है और अपनी टीम को सपोर्ट करते रहे क्योंकि सपोर्ट बहुत जरूरी है उनके पंडित मैदान में मौजूद है तो हमारे लोग भी जो है वो दुआएं कर रहे हैं चौबीस करोड़ आवाम है अगर वो दुआएं करेंगे तो बाईस जो लोग अब तो मैच चौवन करोड़ जब हाथ उठेंगे तो सोचें क्या होगा हो कैसे हो जी? करोड़ करोड़, है, तो गया के दो-दो तो मेरे ख्याल में हम भी जरा एक दफा फिर उठा ले जरा हाथ थोड़ी सी थोड़ी सी आप मुझे थोड़ा टाइम नहीं तो मैं हाथ उठाने की कोशिश करूंगा करे जी करें करें सारे जी जी पहले जो हुआ कोई बात नहीं लेकिन अब हमारी दिल से दुआ है की अगली जो हमारी पूरी की पूरी जो एक बैटिंग लाइन है और बॉलिंग लाइन है आज बॉलिंग लाइन भी बैटिंग लाइन बन जाए है तो मजा आ जाए দেখলেন তো ভিডিওটা এই ভিডিওতে এরা বলছে যে ওদের জন্য যে সাধু বাবারা সন্তরা সন্তরা গিয়ে বাইশ জন সন্ত ওই স্টেডিয়ামে গেছিল স্টেডিয়ামে গিয়ে তারা এক একজন প্লেয়ারের পিছনে দুইজন করে সাধু বসীকরণ করছে বা ঝাড়ফুঁক করছে বা কোনো কিছু করছে সারা বিশ্বের ভিতরে এতগুলো দেশ আছে মুসলিম কান্ট্রি তোমরা কি এগারো জনও পাওনি এগারোটা লোকও কি পাওনি এই যে ব্যক্তিগুলো বসে আছে এদের আছে কি নাই কে জানে এরা খেলাতে হেরে যাওয়ার পরে এরা এখন দোয়া করছে দোয়া যদি করতে হতো তো ভারতের মতো আগে গিয়ে বলতে আজও বেজাতি করে দিচ্ছে পাকিস্তান মানে নিজেদের নিজেরা যে এত গভেড দুনিয়ার সামনে দেখিয়ে দিচ্ছে তার বলাই রাখছে না যাই হোক এই বিষয়ে যদি আপনাদের কিছু বলার থাকে অবশ্যই জানাবেন জয় হিন্দ মাতরম ভারত মাতা কি যায়